हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट भटूरे। एकदम फूले हुए नरम भटूरे खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। भटूरे कई तरह से बनाए जाते हैं, यीस्ट से, बेकिंग सोडा से, पर इन सब से बनाने में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि इसमें आटे को फर्मेंट होने में भी समय लगता है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बिना ज़्यादा समय लगाए क्विक भटूरे कैसे बनाएं। तो चलिए इंस्टेंट भटूरे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए देख लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 2 कप मैदा, 1 छोटा चम्मच पीसी हुई चीनी, 1 छोटा चम्मच नमक, 2 छोटे चम्मच तेल। साथ ही डो बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे सोडा वाटर, तो ज़रूरत के अनुसार सोडा वाटर यूज़ करेंगे। अब सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में लेंगे मैदा, मैदे के अंदर डालेंगे नमक, साथ ही डालेंगे पीसी हुई चीनी और सबसे लास्ट में ऐड कर लेंगे 2 छोटे चम्मच तेल। तो तेल बहुत ज़्यादा ना मिलाएं, नहीं तो ऊपर की जो पपड़ी है भटूरे की वो फटने लगती है, क्रिस्पी होकर यानी टूटने लगती है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो इस तरह हथेलियों में रब करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और फिर सोडा वाटर डालते हुए इसका सेमी सॉफ्ट डो तैयार करें। तो धीरे धीरे करके सोडा वाटर यूज़ करें ताकि सोडा वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा ना हो इसके अंदर, क्योंकि यदि बहुत ज़्यादा सोडा वाटर आपने इसमें यूज़ किया तो भी भटूरे हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं बनेंगे। तो धीरे धीरे ऐड करें सोडा वाटर और हो सके तो एक टाइट डो तैयार करें इसका। हमने भटूरे बनाने के लिए यहाँ पर पूरे मैदे का इस्तेमाल किया है, यानी 2 कप मैदा लिया है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप पूरा मैदा ही इस्तेमाल करें, आप इसे आटे में भी बना सकते हैं। गेहूं का आटा इस्तेमाल करके भी ये भटूरे बहुत ही अच्छे बनते हैं, या फिर आधा मैदा और आधा आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो डो को एक बार हमने अच्छे से बाइंड कर लिया है, तो अब एक फ्लैट सरफेस पर इसे मसलते हुए हम अच्छे से चिकना बना लेंगे, क्योंकि बाउल में ये अच्छे से मल नहीं पाते हैं। तो एक फ्लैट सरफेस पर इस तरह इसे मले तो ये बहुत ही जल्दी स्मूथ और चिकना हो जाएगा, क्योंकि हमने सिर्फ मैदे का इस्तेमाल किया है और तेल इसमें बहुत ही कम डाला है। तो ये मैदा है वो हाथों के चिपकेगा डो बनाते समय, लेकिन जैसे जैसे हम आटे को मलेंगे डो भी अच्छे से तैयार होगा और हाथों से आटा है वो अपने आप ही छूटने लगेगा। तो ये देखिए डो को मैंने कम से कम 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से मलकर चिकना बना लिया है। डो बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है, ये एकदम स्मूथ और चिकना दिखने लगा है। तो अब हम इसे थोड़ी देर रेस्ट पर रखेंगे। तो इसके लिए दोबारा एक बाउल ले लेते हैं और इसे इस तरह बॉल की शेप देते हुए बाउल में रख देते हैं। इसे ऊपर से अच्छे से कवर कर देते हैं ताकि हवा इसके अंदर ना जाए, और कम से कम आधा घंटे के लिए इसे रख देते हैं। आधा घंटा हो चुका है, आप देख सकते हैं डो काफ़ी फूल गया है, इसके अंदर हवा चली गई है। तो इस हवा को हमें दोबारा निकालना है। तो 1-2 मिनट अच्छे से इसे थोड़ा सा दोबारा गूंद लें ताकि जो एक्सेस हवा इसके अंदर भर गई है वो निकल जाए। अब एक छोटी सी डो बॉल हम इसमें से तोड़ेंगे। मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी डो बॉल नहीं बना रही हूँ, भटूरा है वो तेल में जाकर भी काफ़ी फूलता है, तो छोटी डो बॉल ही बनाएं रोटी की तरह ही। और अब हम इसे एक बड़ी शेप दे लेंगे, यानी कि जो भटूरे होते हैं वो काफ़ी बड़े बड़े ही होते हैं, आप चाहें तो छोटे भी बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पर इसे रोटी जितना पतला ही बेला है और अब इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। डीप फ्राई करने के लिए तेल मैंने मीडियम हॉट रखा है, गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम रखा है। इस भटूरे को जैसे ही डालें तेल में ऊपर से प्रेस करें ताकि अच्छे से फूल जाए। एक तरफ से फ्राई होने के बाद इसे पलट दें और इसके किनारों को भी प्रेस करते हुए अच्छे से डीप फ्राई कर लें, क्योंकि फूल जाता है तो किनारे कच्चे ही रह जाते हैं। तो किनारों पर इसे प्रेस करें तिरछा करते हुए ताकि किनारे हैं वो भी अच्छे से पक जाए। तो गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें, बहुत ज़्यादा गर्म तेल में इसे फ्राई ना करें, नहीं तो भटूरे तुरंत ही जल जाएंगे। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब सेम प्रोसेस से बाकी भटूरे भी बनाकर हम इन्हें सर्व कर लेंगे।
फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये रेसिपी? उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो ये सिंपल और इजी रेसिपी आप एक बार जरूर घर पर ट्राई करके देखिए। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे लेटेस्ट वीडियोज के अपडेट के लिए बेल आइकन के बटन को क्लिक जरूर करें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।